अगर आपका एसी भी बहुत समय से साउंड कर रहा है आउटडोर यूनिट में, तो साउंड को कैसे खत्म करना है आपको बस मिनटों में वो काम होने वाला है। थोड़ा सा समझना आपको होगा, क्योंकि जैसे कि हमारा ये आउटडोर यूनिट है, इस आउटडोर यूनिट में साउंड बहुत ज्यादा कर रहा था। इस आउटडोर यूनिट का साउंड बहुत आराम से खत्म होगा। 2-3 कारण होता है, समझिए इस चीज को। सबसे पहला जो कारण होता है बॉडी लूज की वजह से होता है। अगर आपका एसी पहले रिपेयर हुआ है तो उसकी वजह से स्क्रू अगर सही तरीके से नहीं लगेगा तो आपका ये साउंड करेगा। तो उस कंडीशन में क्या करना होगा, एक स्क्रू ड्राइवर लेना होगा। उस स्क्रू ड्राइवर की मदद से ये जो स्क्रू आप देख रहे हैं, इस सब स्क्रू को आपको सिर्फ टाइट करना होगा। जैसे ये लूज है आपका, इसको टाइट हम लोग अगर कर देंगे तो अच्छे तरीके से ये आपका साउंड नहीं करेगा। दूसरा चीज, जितना भी स्क्रू है सारा को हम लोग को टाइट कर देना होगा, सारा स्क्रू को। सभी स्क्रू को अगर आप अच्छे तरीके से टाइट कर देते हैं तो कभी भी आपका आउटडोर यूनिट साउंड नहीं करेगा। पहला कारण था। दूसरा कारण आपका ये होता है, ये सामने वाला जो ये कवर देख रहे हैं, ये आपका बहुत समय के बाद ये लूज और खराब भी हो जाता है, जिसकी वजह से वो साउंड और वाइब्रेट वगैरह आता है। तो उससे क्या करना हो, कभी भी साउंड वगैरह आता है डायरेक्टली आपको इस चीज को चेंज करना पड़ेगा। अगर आप इसको चेंज नहीं करोगे तो फिर से आपका साउंड वगैरह का इशू आएगा। तो आउटडोर यूनिट का साउंड का कारण बहुत सारा होता है, क्योंकि ये बहुत खराब चीज होता है। अगर आप सो रहे हो तो आउटडोर यूनिट बहुत ज्यादा साउंड कर रहा है, बगल में लगा हुआ आपका, तो ये इरिटेट वाला चीज होता है। तीसरा कारण ये होता है कि जो हमारा लेबल होता है आउटडोर यूनिट का, जिस पे हम लोग रख रहे हैं, ये अभी ईटा पे रखा हुआ है या फिर आपका स्टैंड पे रखा हुआ है, वो स्टैंड का नट जो होता है स्टैंड का, वो अच्छे तरीके से टाइट होना चाहिए। अगर ये प्रॉपर तरीके से टाइट रहेगा आपका, तो कभी भी वाइब्रेट या साउंड वगैरह इस तरह से नहीं आएगा, क्योंकि साउंड से बहुत सारा कारण होता है खराबी का। जैसे कि देख सकते हैं, ये जो पाइप है हमारा, अगर ज्यादा वाइब्रेट करेगा, ज्यादा साउंड आएगा, तो ये आपका गैस लीकेज भी हो सकता है। तो इस कारण से क्या होगा, हम चाहते यही है कि अच्छे तरीके से वो टाइट हो, साउंड नहीं है, साथ ही साथ आपका वो गैस लीकेज वगैरह का प्रॉब्लम भी ना है। तो इसलिए ऑडियो को टाइट प्रॉपर तरीके से करना पड़ता है। अगर आप स्टैंड पे लगाओ तो स्टैंड को भी अच्छे तरीके से टाइट करना होगा, ताकि साउंड का प्रॉब्लम भी ना आए, साथ ही साथ आपका ये गैस लीकेज का भी इशू ना आए। तो 2-3 ये मेन कारण था जिसकी वजह से हमारा साउंड का प्रॉब्लम आता है। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छा खासा समझ में आ गया होगा कि ऑडियो का साउंड क्यों और कैसे आता है। इसी तरह से आप इसको ठीक कर सकते हैं। वीडियो पसंद आता है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।